अस्सलाम वालेकुम गाइस देख रहे हैं आज हम फुल गर्मी में 52 सेंटीग्रेड में कबूतरों को नहला रहे हैं। कबूतर गर्मी से मर रहे थे। गर्मी से कैसे कांप रहे हैं। देखो यार कैसे कांप रहे हैं, ये देखो बेचारे, यकीन करो ऐसे गर्म हुए पड़े ना। इनको नहलाते हैं। ओ भाई साहब, ये तो इनके लिए वीआईपी स्विमिंग पूल बन गया। फुल नहलाओ ऐसे। गाइस एक बाहर जाने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन नहीं जाने देंगे इन्हें हम। वो बाहर जा रहे हैं। पहले एक को नहला लेते हैं ना। हाँ, ये देखो कैसे बैठ गया इसके से। ये देखो बैठ गया। ये देखो ये तो टूबी तैरिया लगा रहे हो। ये देखो गर्मी है ना उसको। इसकी बारी। आ, आ, आ,